हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल मेडिकल नॉलेज में आपका स्वागत है। जैसा कि हम आज बात करेंगे हिकअप्स यानी हिचकियों के बारे में। 2-4 बार हिचकी आना ये तो कॉमन बात है। कभी कभी किसी व्यक्ति को 2-4 बार हिचकी आती हैं तो ये तो और बंद हो जाती हैं, कॉमन चीज़ है। लेकिन उसमें अगर व्यक्ति को लगातार कंटिन्यूटी 2 से 4 दिन हिचकियाँ कंटिन्यूटी आती हैं तो ये बहुत बड़ी दिक्कत पैदा करती है, जिससे कि व्यक्ति खाना पीना नहीं खा पाता है और कमज़ोर हो जाता है और जिससे कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो आइए होती कैसे हैं, क्या इसके कारण हैं। तो हमारे जो लंग्स हैं, लंग्स के नीचे एक डायफ्राम होता है ऐसे, तो उसमें कभी कभी एलर्जी के कारण भी हिचकियाँ ये ऊपर नीचे हो जाता है ऐसे ऐसे, तो उससे कि हिचकी आने लगती हैं। डायफ्राम बोलते हैं उसे। लंग्स के नीचे एक डायफ्राम होता है, उसके नीचे तो उस पर कभी कभी खुश्की आती है, कभी कभी एलर्जी का भी कारण बन जाता है हिचकियों का आना। कभी कभी सांस लेने में लंग्स में एयर आ जाती है तो उस एयर को निकालने में भी हिचकी आने लगती हैं। तो उसके लिए अगर कॉमन बात है तो उसके लिए सबसे पहले व्यक्ति को ठंडा पानी पिलाएं, जिससे कि मसल्स रिलैक्सेशन को रिलीफ मिले। दूसरी चीज़ की एक ORS का पाउडर भी पिलाएं, उसके दिन पे दिन में पिला सकते हैं, कम से 4 से 5 दिन, और पर डे पिलाएं 2-4 दिन, जिससे कि व्यक्ति को रिलीफ मिलेगा। अगर एलोपैथिक ट्रीटमेंट की बात करें तो उसमें एक टैबलेट आती है क्लोरोजोक्साजोन, और इसका ब्रांड जो नेम है वो डोलोजॉक्स नाम से आती है। इसमें एसिक्लोफेनिक, पैरासीटामोल और क्लोरोजोक्साजोन होती है, तो इसको TDS दे सकते हैं। एक टैबलेट आती है बैक्लोफेन 20 mg में, तो इसे BD दे सकते हैं। और तीसरी टैबलेट है थायोकेयर नाम से आती है, जिसमें व्यक्ति को रिलीफ पहुंचाती है, और इसे 2 से 4 दिन दें लगातार। और इसमें पेरिनॉर्म टैबलेट भी TDS दे सकते हैं, इंजेक्शन भी IV BD दे सकते हैं पेरिनॉर्म, जिससे कि व्यक्ति की मसल्स रिलैक्सेशन को आराम मिलेगा, जिससे कि व्यक्ति को आराम हो। आई होप ये मेरी वीडियो आपको पसंद आएगी, तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।